Mr. Uzaif, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट आपका तो इंटरव्यू बेची पता है मैं आपके लिए कोई नई इंटरव्यू वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो मेरे को कमेंट आता है मिस्टर उजैफ नाम का इंटरव्यू बनाना। तो मैं मिस्टर उजैफ नाम का इंटरव्यू लेके आ चुका है। अगर फर्स्ट टाइम आया तो इंटरव्यू बनाना। दूसरी बात, आपको इस नाम का इंटरव्यू चाहिए था, आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपको अपनी फैमिली का या अपनी जेफ का आपको किसी भी नाम का इंटरव्यू चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको इस नाम का इंटरव्यू जल्द से बना के दे दूँगा। और दूसरे से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, आपको इंटरव्यू सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा इंटरव्यू कैसे सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर चैनल फर्स्ट टाइम आता है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। ऐसे क्या है, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन से होगी, फिर वहाँ जाकर अपने नाम का इंटरव्यू इसलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटरव्यू इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। तो अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन देखा, अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर दो, वहाँ मेरी ढेर सारी बात हो सकेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, ख्याल रखो अपनी फैमिली का। Mr. Uzaif, please pick up the phone. Mr. Uzaif, please pick up the phone. Mr. Uzaif, please pick up the phone.